दोस्तों, मैं और मेरी पत्नी जब भी थोड़े अपसेट होते हैं हम निकल लेते हैं। पिछली बार अप्रैल 2024 में हम लोग चंडीगढ़ में थोड़े परेशान थे, तो हम लोग पहाड़ों के लिए निकल पड़े। रास्ते में हम लोगों ने बहुत ही अच्छी जगह देखी। जहाँ पर भी हम लोग रुके वहाँ के नज़ारे, इतना मज़ा आया। पहाड़ों में मनाली तक गए हम लोग, आगे अटल टनल तक गए। वाह वाह, क्या मज़ा आया। थैंक यू फॉर वॉचिंग।